Asana Kokol. Good evening, cat lovers. Anyone? This is Saki Pathan, President Fan Club of India. Today, we all are excited to see that we are going to talk about gut, which is also called as the second brain of the body. As you know, that gut is all about happiness, and 90% of serotonin, which is a hormone which is necessary for happiness of a cat or any human being as well as any mammal, is produced in gut. So today's topic will be really very exciting, and we have with us Dr. Dhananjay Pandit. Hello, sir. Hello. Good evening, sir. Good evening. And Dr. Dhananjay Pandit is no new figure for all the cat lovers, because we all have been fortunate to learn from him many times. Basically, Dr. Pandit does not require an introduction, but just for all people who don't know. So Dr. Dhananjay Pandit is a veterinarian with more than 20 years of experience in food hygiene, animal nutrition and pet care. And he has traveled length and breadth of the country in past two decades, interacting and conducting several seminars for veterinarians, dog and cat breeders, and pet parents in pet industry. So he has, till date, he has done more than 1,000 conventions and seminars, so which are one-to-one. And I think that's quite a number. Dr. Pandit is a National Vet Affairs Manager for Scientific Remedies today, Private Limited. On one of the leading companion animal health companies in country, and that has brought world-class industry brands such as Hill's Pet Nutrition and Bayfer into India. And Dr. Pandit himself happens to be an ardent cat lover, and so that's the reason, that's one of the reasons that we cat lovers connect with him a lot. So Dr. Pandit, if we can discuss what is this topic all about, and you know, we have given you the free hand that, you know, whatever topic you decide, FCI will do that. So why did you choose gut as the topic? Gut ek aisa topic hai jo, and gut is a ajuba, unknown, mysterious, yeah, beautiful. Ye aisa topic hai ki jiske bare mein koi bolta nahi hai. Exactly. Saqib bhai ka kya aapne ye gana suna hai? My heart is beating, keeps on repeating. Yes, sir. Right? किसी गाने में आपने किसी के दिमाग के बारे में सुना है, किसी के आंखों के बारे में सुना है, किसी के ओठों के, किसी की लंबी उंगलियों के बारे में सुना है? बराबर है. क्या आपने कभी गेटिंग सुना है? बड़े कितना खूबसूरत गट है. एग्जैक्टली. तो दिस इज द मोस्ट अनसेलिब्रेटेड, अनटॉक्ड अबाउट. इसकी बुनियाद नहीं, अगर जितना हार्ट इंपॉर्टेंट है, जितना ब्रेन इंपॉर्टेंट है, उतना ही गट भी इंपॉर्टेंट. लाइक यू राइटली सेड, इट इज अ सेकंड ब्रेन. व्हेन एग्जैक्टली सेकंड ब्रेन, इसका मतलब ये है कि एक एंटेरिक नर्वस सिस्टम होती है. ब्रेन के आदेश के अलावा कोई भी कुछ भी नहीं करता. एक यही एक सिस्टम जो ब्रेन के आदेश के अलावा चलती है, चलती है. हर चीज ये अपनी हर चीज अपने ब्रेन को नहीं बताती. अगर रिश्ता भी है, बहुत बहुत गहरा रिश्ता है. और जब भी आप पेट आपका खराब हो जाता है, आपका आपका साइकोलॉजिकल बैलेंस छूट जाता है, आप जब स्ट्रेस हो जाते हो तो आपको डायरिया हो जाता है. तो ये बड़ा एक ऐसा रिश्ता है जो लोगों को मालूम नहीं है. हम खाना खाते हैं, हर रोज हम खाना खाते हैं, हर रोज हम अलग अलग खाना खाते हैं. जैसे केक खा लिया तो अपनी हम केक जब खाते हैं तो हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम सेलिब्रेट कर देगी, भाई केक आ रहा है. Exactly. उनके लिए क्या है, उसमें प्रोटीन है, फैट है, कार्बोहाइड्रेट है. अभी प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन्स, मिनरल्स है, जो मैक्रो एलिमेंट्स बोलते हैं, ये खाना है. ये स्मॉल इंटेस्टाइन तक खाना है. अब स्मॉल इंटेस्टाइन में एक्चुअल डाइजेशन होता है. एक्चुअल डाइजेशन होने के बाद जो बचता है, जो बचा कुचा है, आप अगर हवाई जहाज से कहीं उतर रहे हो, जैसे मुंबई आ रहे हो, उतर रहे हो, ऊपर से मुंबई देख रहे हो, रात का समय आप लाइव देख रहे हो, क्या आपको इंसान दिखते हैं? नहीं दिखते. नहीं दिखते. सही है.
आप जब कार में झाड़ दिखते हैं, झाड़ दिखते हैं, उसके ट्रंक दिखते हैं, उनके ब्रांचेस दिखते हैं, उसके ऊपर लगे हुए पत्ते दिखते हैं, उसमें लगे हुए फल फूल दिखते हैं, क्या आपको रूट दिखते हैं? नहीं दिखता। गड़ भी ऐसा ही है। इसके लिए मैंने गट चुना है। And thank you. I think the exciting excitement was very high, or the excitement built with it, that you know something that people don't know about, and that is going to be discussed. So that was altogether great. Let me talk about a lady. Her name is Dr. Anders. और ये doctor बनने के पहले जब बच्ची थी, तो इसका जन्म जो है वो cesarean से हुआ। उसको मम्मी का दूध नहीं मिला। तो इस 5 साल के उम्र में इसको lactose intolerance हुआ। अच्छा, कुछ एक साल के बाद उसका इंटॉलरेंस निकल गया। वो मोटी हो गई, बाद में वो दुबली हो गई। 18 साल उसको बॉयल्स आ गए, उसका समझ में नहीं आता था ये क्या है। तो उसने पढ़ाई की, उसने ऐसी एक केस देखी, तो वहां पे समझ में आया कि एंटीबायोटिक लेने के बाद ये बॉयल्स और ज्यादा बढ़ गए। तो इन्होंने भी एंटीबायोटिक लिए थे और उनके बॉयल्स ज्यादा बढ़ गए। तो की तो इन्होंने समझा कि ये स्किन का मामला नहीं है, ये और है, ये क्या हो रहा। तो ये एक्चुअली जो भी हो रहा था वो गट में हो रहा था। ओके, तो गट ये ऐसी चीज है जिसकी खलबली, ये आपको इसकी आवाज जो बोलते हैं ना गूंज की गूंज, इसकी आवाज कहां सुनाई देती है? आपके स्किन पे सुनाई देती है, हार्ट पे सुनाई देती है, लंग्स में सुनाई देती है। It's not only about digestion, it is also related to distant organs. अभी ये gut यानी क्या? ये gut में क्या है? जैसे कि आप हम 10 trillion cells से बने हुए हैं। Exactly. 1 trillion is 10 raised to 12, यानी 10 के ऊपर 12 पूज्य, यानी 1 trillion. So 10 trillion से हम बने हैं। हमारे 10 trillion cells के लिए हम खाते हैं, पर सिर्फ हमारे 10 trillion cells के लिए नहीं खाते। 10 trillion के साथ हमारे अगल बगल, हमारे अंदर कुछ छोटे छोटे जीवाणु हैं। अभी ये जीवाणु कौन से हैं? ये जीवाणु है, विषाणु है, ये बैक्टीरिया है। मुझे कुछ कुछ हिंदी शब्द नहीं आते, तो आई विल स्पीक इन इंग्लिश। आई नो देयर आर पीपल हु वांट टू मी टू स्पीक इन इंग्लिश। इट इज वेरी डिफिकल्ट टू स्पीक इन इंग्लिश एंड हिंदी, इट विल टेक अ लॉन्ग टाइम। आई कैन स्पीक इन हिंदी, आई कैन स्पीक इन इंग्लिश, आई कैन यू नो डू यू नो ये कर सकता हूं, मगर इतना टाइम नहीं है अपने पास। So there are funguses, there are viruses, there are bacteria, there are mucus, there are protozoans, there are so many organisms which are staying as a ecology of our, we are staying in equilibrium with this ecology. और ये इनका काम करते हैं, हमारा और उनका एक रिश्ता है, duty है कि वो हमको food देते हैं। यानी मैं समझता हूँ कि मैं बैक्टीरिया हूँ, तो मैं बोल रहा हूँ कि वो हमें यानी बैक्टीरिया को food देते हैं। बैक्टीरिया वो फूड करके यूज करते हैं, उसमें से कुछ बाय प्रोडक्ट बनते हैं, ये बाय प्रोडक्ट उस लिविंग बीइंग को काम के होते हैं। तो ये सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है, जो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में हम लोग रह रहे हैं। अभी ये बैक्टीरिया को क्या चाहिए? ये जो बैक्टीरिया है, ये कैसे कैसे बैक्टीरिया है, ये कौन से बैक्टीरिया है, ये कितने हैं, ये समझने के लिए पहले इंसान के पास तो सिर्फ एक ही टेस्ट थी, पेट्री डिश लेना है, उसके ऊपर ग्रो करना है। ओके, तो पेट्री डिश के ऊपर सारे के सारे ऑर्गेनिजम्स ग्रो नहीं होते। 5000 टाइप के ऑर्गेनिजम्स है, स्पीशीज है। ये 5000 स्पीशीज एक दूसरे के साथ, इंसान के साथ रह रहे हैं। खाना चाहिए बढ़ने के लिए, हेल्दी रहने के लिए, अपने को हेल्दी रखने के लिए। तो ये सारे के सारे ऑर्गेनिजम्स वहां पे रह रहे हैं। अभी ये ऑर्गेनिजम्स को जो कुछ चाहिए, इनको इनको कौन सी चीज इनको इनको स्टिमुलेट करेगी, इनको बढ़ावा देगी। अभी ये ऑर्गेनिज्म जो है, जो ऑर्गेनिज्म है, ये माइक्रोबायोम कहते हैं। माइक्रोबायोम क्या है? माइक्रो यानी छोटे, बायोम यानी जीवित, यानी छोटी जीवित चीजें, इनको बोलते हैं माइक्रोबायोम। अभी ये माइक्रो ये ऐसी चीज है कि जो आप जब पढ़ोगे, यानी हम लोगों को मालूम है कि हमको कुछ खाना खाना है, तो हमने प्रोटीन फैट कार्बोहाइड्रेट लिया है और हमने खा लिया है। अभी इसकी डाइजेस्टिबिलिटी क्या है, इसके ऊपर जैसे कि 80% डाइजेस्टिबिलिटी है, तो 20% यानी 100 ग्राम आपने खाया तो 20 ग्राम लार्ज इंटेस्टाइन में जाएगा,
90% डाइजेस्टिबिलिटी है, तो 90 ग्राम आपने 100 ग्राम आपने खाया, 90 ग्राम आपने डाइजेस्ट किया और 10 ग्राम कहां गया, लार्ज इंटेस्टाइन में गया। अभी ये 10 ग्राम गया, ये 20 ग्राम में और 10 ग्राम में क्या गया, ये ऑर्गेनिजम्स कौन से बढ़ेंगे, कौन से बढ़ेंगे, क्या बनाएंगे, ये डिसाइड। और इसमें हेल्थ और डिजीज ये दोनों भी चीजें बनती है। तो हमको है कि हम वो चीज दे जो अच्छे बैक्टीरिया को बढ़ावा दे और बुरे बैक्टीरिया को बंद करे, बंद करे। सो व्हेन इट केम टू एनालाइजिंग दिस द पेट्री डिशेस यूज, तो 2007-06 में इंसान की जो एक इंटरेस्ट होता है कि माइक्रोबायोटा में इंटरेस्ट आ गया कि ये माइक्रोबियोम हमारे साथ रह रहा है, इतने तादाद में है, ये कर क्या रहा है वहां पे, कि हमको क्या फायदा कर रहा है ये इसकी स्टडी करके क्या हमको डिजीज में, डिजीज के प्रिवेंशन में या डिजीज के ट्रीटमेंट में कुछ फर्क पड़ने वाला है। तो इसके लिए क्या किया गया कि स्टूल में से डीएनए को एक्सट्रैक्ट किया गया, डीएनए तो सेल में डीएनए न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस में डीएनए होता है, डीएनए को एक्सट्रैक्ट कर दिया गया। डीएनए भाग होता है, 6S डीएनए होता है, उसको एम्प्लीफाई किया गया। उससे क्या हुआ कि हमको जो मालूम नहीं थे ऑर्गेनिजम्स वो ऑर्गेनिजम्स कौन से हैं ये मालूम होना चालू हुआ, वो कितने हैं मालूम होना चालू हुआ। सो व्हाट वी केम टू नो हु इज देयर, ओके, एंड हाउ आर दे अफेक्टेड। सो डिड इट, सॉरी आई वाज जस्ट आस्किंग दैट डिड इट हेल्प अस टू एनालाइज द सिचुएशन दैट हाउ गट इज कनेक्टेड टू you know, different sort of diseases or yes. different sort yes. of organs which yes. you mentioned in the, yes. in the beginning. That what is so, the interrelationship? So, इसके ऊपर ऐसा हुआ कि ऐसे देखा गया कि एक normal living being है और एक एक living being है जिसको IBD है. Okay. Inflammatory bowel disease है. तो inflammatory bowel disease में एक particular bacteria बहुत ज़्यादा तादाद में बड़ा था. Okay. और जो हेल्दी था उसमें बिफिडोबैक्टर और लैक्टोबैसिलस था, फ्यूजी बैक्टेरियम आईबीडी में था। ओके, आईबीडी और फ्यूजी बैक्टेरियम का कुछ रिलेशन है। हर डिजीज में जैसे कि मोटा है कोई, कोई मोटा है और कोई पतला है तो उसके माइक्रोबायोटा में फर्क है, बराबर। तो हर चीज में माइक्रोबायोटा में फर्क होता है। तो ये माइक्रोबायोटा को क्या हम अच्छे बैक्टीरिया प्रोड्यूस करके कुछ कर सकते हैं इसके लिए कि हम अच्छे बैक्टीरिया प्रोड्यूस करें, तो इसका जो साइंस है ओके हमको मालूम पड़ा। सो वी स्टार्टेड लुकिंग एट व्हाट विल मोटिवेट और मॉड्यूलेट द ग्रोथ ऑफ दिस माइक्रो ऑर्गेनिज्म विच आर फेवरेबल। व्हाई शुड वी बी पुटिंग इन समथिंग विच विल प्रमोट अ नॉन फेवरेबल या पैथोजेनिक ऑर्गेनिज्म। मैं पैथोजेनिक क्यों बढ़ाना चाहूंगा, मैं तो चाहूंगा कि अच्छे ऑर्गेनिज्म बढ़े, जैसे बिफिडोबैक्टर बढ़े, लैक्टोबैसिलस बढ़े। तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, पहली बात मुझे डाइजेस्टिबिलिटी ऑफ फूड देखना है, मुझे उसमें ऐसी चीज डालनी है जो बैक्टीरिया का फूड है। तो इसको प्रीबायोटिक, सब लोगों को मालूम है प्रीबायोटिक, और प्रीबायोटिक क्या है, प्रीबायोटिक ये बैक्टीरिया का फूड है। बैक्टीरिया क्या है, बैक्टीरिया को बोलते हैं प्रोबायोटिक। सो प्रोबायोटिक ग्रोज ऑन प्रीबायोटिक, प्रोबायोटिक ग्रोज ऑन प्रीबायोटिक एंड इट फर्मेंट्स, ये फर्मेंट करता है, प्रीबायोटिक को फर्मेंट करता है और फर्मेंट करके उसमें से कुछ मेटाबोलाइट बनाता है। अभी जो लार्ज इंटेस्टाइन में जो भी आए जैसे कि आपके डाइजेशन के बाद लार्ज इंटेस्टाइन में जो भी आए वो प्रीबायोटिक है। प्लांट फाइबर है तो वो प्रीबायोटिक है। अब एक प्रोटीन आया अनडाइजेस्टेड तो प्रीबायोटिक है। कार्बोहाइड्रेट यानी सिंपल शुगर आई तो प्रीबायोटिक है। फिर अगर फैट आया तो प्रीबायोटिक है। अभी ऐसा है कि अगर प्रोटीन ज्यादा आ जाता है तो प्रोटीन के ऊपर जो बैक्टीरिया बढ़ते हैं, जो बैक्टीरिया उसके ऊपर प्रोसेस करते हैं, उस प्रोसेस को बोलते हैं पुट्रीफैक्शन। उसमें से चीज बनती है, उसको अलग अलग मेटाबोलाइट्स बनते हैं, अलग अलग केमिकल्स बनते हैं। इसमें कौन से केमिकल्स बनते हैं, इंडोल बनते हैं, हाइड्रोजन सल्फाइड बनता है, अमाइंस बनते हैं, इंडोसल्फेट्स बनते हैं। अभी ये सारे यूरेनिक
यूरेनिक टाइप के केमिकल्स है विच विल अल्टीमेटली बी एब्सॉर्ब इन द इंटेस्टाइनल वॉल गेट इन टू ब्लड स्ट्रीम कैन अफेक्ट अ किडनी. ओके तो डिस्टेंट में अफेक्ट करते हैं. ऐसा नहीं आप जो खा रहे हो इसका मतलब ऐसा नहीं है कि आपने दे दिया और हो गया. इवन मेडिकेशंस जो मेडिकेशंस मेटाबोलाइट्स है मेडिकेशंस है वो जो लार्ज इंटेस्टाइन में आते हैं वो भी प्रीबायोटिक्स है. उसके ऊपर भी अटैक होता है उसमें भी कुछ कुछ और बनता है उसका भी कुछ अफेक्ट होता है. तो ये बड़ा गहन है. जैसे जैसे मैंने पुटिन के बारे में बताया कि इंडोल बनेगा एस्ट्रोजन बनेगा वैसे ब्रांच शॉर्ट चेन फैटी एसिड भी बनते हैं. ओके और कार्बोहाइड्रेट जो है कार्बोहाइड्रेट ज्यादा हो जाएगा तो हाइड्रोजन गैस बनता है मीथेन बनता है गंदा बाज आता है. हम क्या खाते हैं हमारा गैस प्रोड्यूस करना इज अ नॉर्मल थिंग. प्रोड्यूसिंग अ गैस इज नॉर्मल थिंग. हाउ इट स्मेल्स टेल्स यू व्हाट इज हैपनिंग इन योर गट. तो अगर ये प्रीबायोटिक प्लांट बेस्ड तो सैक्रोलाइसिस होता है. इसको ये प्रोसीजर को बोलते हैं सैक्रोलाइसिस. और ये साइक्रोलाइसिस में क्या होता है कि साइक्रोलाइसिस में ये जो प्रीबायोटिक करके बैटरी डाउन होगी. ओके ओके आई एम सॉरी. सो इसमें ब्यूटैरिक एसिड ब्यूटैरेट्स फॉर्म होते हैं प्रोपियोनेट्स फॉर्म होते हैं एसिटेट्स फॉर्म होते हैं लैक्टिक एसिड फॉर्म होता है. अभी ये क्या करते हैं ब्यूटैरेट्स ये स्किन अपने इंटेस्टाइनल सेल्स को एनर्जी देते हैं. राइट जब इंटेस्टाइनल सेल को एनर्जी मिलेगी तो इंटेस्टाइनल सेल ज्यादा अच्छी तरह से काम करेंगे म्यूकस प्रोड्यूस करेंगे. जैसे आपने इंटेस्टाइन को देखा तो इंटेस्टाइनल सेल है उसके ऊपर म्यूकस है फिर में बैक्टीरिया है अच्छे हैं बुरे हैं. तो अच्छे बैक्टीरिया का रोल क्या है बुरे बैक्टीरिया को बाहर रखना उसकी तादाद कम रखना म्यूकस को बरकरार रखना और ये सब टॉक्सिन्स को इंटेस्टाइनल म्यूकोजा से अंदर जाने को मना करना. ये अच्छे बैक्टीरिया है ये अपना अपना काम करते हैं इंटेस्टाइन को बरकरार इंटेस्टाइनल सेल को बरकरार रखते हैं उनके फंक्शन को बरकरार रखते हैं इम्यून सिस्टम अच्छी रहती है और इंटेस्टाइनल हेल्थ अच्छी होती है इंसान की तबीयत अच्छी होती है. दूसरे हैं प्रोपियोनिक एसिड प्रोपियोनेट्स है ब्यूटैरेट्स ने जो एक अपना काम कर दिया प्रोपियोनेट्स है एसिडेट्स है ये लिवर को एनर्जी देती है. Okay. तो मतलब ये सारे अच्छा अच्छा काम करते हैं. अभी ये इतना बड़ा इकोसिस्टम है इतना बड़ा इकोसिस्टम है इनका और इतने सारे तादाद में बैक्टीरिया है. तो ये बैक्टीरिया जब भी यानी जैसे भी हम बोलते हैं कि डायरिया हो गया तो हम सोचते हैं कि कौन सा बुरा बैक्टीरिया अटैक कर रहा है कौन सा बुरा बुरा बैक्टीरिया काम कर ये गंदा काम कर रहा है. तो हम हमेशा यही सोचते हैं कि किसने गंदा काम किया. हम ये नहीं सोचते कि अच्छे कम हो गए हैं पूरे ज्यादा हो गए तो अच्छों को बड़ा करना है अच्छों को कभी भी कम होने को नहीं देना है. ये प्रिवेंटिव अप्रोच है और यही माइक्रोबायोटा माइक्रोबियोम उसको हेल्थ देने का एक तरीका है. तो ये एक्सटेंड बात की विदाउट प्रेजेंटेशन. सो लेट मी कैन वी स्टार्ट द प्रेजेंटेशन. प्रेजेंटेशन या आई एम जस्ट पुटिंग अप द प्रेजेंटेशन वन सेकंड. सो गाइस ओवर टू यू डॉक्टर पंडित. एंड जिसे भी जो भी क्वेश्चन हो प्लीज पोस्ट योर क्वेश्चंस इन द कमेंट सेक्शन. आफ्टर द प्रेजेंटेशन इज ओवर वील डिस्कस योर क्वेरीज इन Q&A सेशन. सो ये जो अभी जो आपको दिख रहा है ये क्रॉस सेक्शन है इंटेस्टाइन है इसके अंदर स्टूल्स है पट्टी है सुनने पा रहा है ना. Yes, sir. It's very well audible. Please go ahead. सुने आ रहा है ना? हाँ. तो टट्टी है. ये टट्टी हमको लगता है ये टट्टी है ना? It's a ingesta. It's not a टट्टी. It's a ingesta. It's a ingesta. If you look here, ये नीले रंग में जो है, ये एंट्रोसाइट्स है. जो लाल रंग में है, वो माइक्रोबियोम है. अब ये माइक्रोबियोम बड़ा बड़ा एक्टिव है. इसमें बहुत सारी हलबल खलबल हो रही है. मैंने जैसे ही आपको बताया कि यहाँ पे बहुत सारी खलबल हो रही है. यहाँ पे बहुत कुछ हो रहा है. यहाँ पे ब्यूटारेट्स बन रहे हैं ब्यूटारिक एसिड बन रही है प्रोटेनिक एसिड बन रही है. यहाँ पे विटामिन प्रोड्यूस हो रहे हैं. यहाँ पे विटामिन K प्रोड्यूस हो रहा है. यहाँ पे विटामिन B12 प्रोड्यूस हो रहा है. यहाँ पे
इम्यूनिटी के लिए, इम्यूनिटी के एनहांसमेंट के लिए कुछ बन रहा है, तो ये देखिए ये सब यहां पे हो रहा है, ये सारी चीजें ये कर रहे हैं, ठीक है। और ये चीजें इनकी शिफ्ट कहां होती है, यानी टुवर्ड्स हेल्थ होती है और अनहेल्थ होती है, ये डिपेंड करता है हम उसको क्या खिलाते हैं। सो यू कैन सी देयर आर माइक्रोब्स, देयर आर इम्यूनो मॉड्यूलेटर्स, देयर इज शॉर्ट चेन फैटी एसिड्स, विटामिन बी ट्वेल्व, आई मीन ये सब ये कर रहा है यहां पे। सो आवर बॉडी कंटेंस ऑलमोस्ट 100 ट्रिलियन माइक्रोबायोटा। सो एवरी सेल ऑफ अ इंडिविजुअल, जैसे एवरी सेल के लिए 10 रेसिडेंट माइक्रोब्स हैं। तो ये माइक्रोब्स क्या है, बहुत ज्यादा है, 500 से 1000 स्पीशीज है, कोलोन में सबसे ज्यादा है। अब अगर इसकी डिस्ट्रीब्यूशन इसको देखो तो ये एक्चुअली ये माइक्रोबियोम जो है, बैक्टीरियल नंबर, ये डाइवर्सिटी है और अलग अलग जगह पे अलग अलग टाइप के दिखते हैं, जैसे कि मुंह से लेके, स्टमक से लेके, स्मॉल इंटेस्टाइन से लेके लार्ज इंटेस्टाइन में टाइप ऑफ बैक्टीरियाज अलग है, नंबर ऑफ बैक्टीरियाज अलग है। साकिब भाई मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं, तो साकिब भाई का माइक्रोबियोम अलग है, मेरा माइक्रोबियोम अलग है। मैं अगर साकिब भाई को टेंशन दूं तो साकिब भाई का माइक्रोबियोम मैं चेंज कर सकता हूं, माइक्रोबायोटा चेंज कर सकता हूं। एक आध इंसान अगर हाइटी में रह रहा है और एक आध इंसान एक रूरल एरिया में रह रहा है, तो उसका माइक्रोबियोम तकरीबन सेम हो सकता है। मैं अगर शहर में रह रहा हूं और कोई गांव में रह रहा है, तो हमारा दोनों का माइक्रोबियोम अलग होगा, मैं और मेरा भाई, हमारे माइक्रोबियोम अलग होंगे। जैसे ही कैट का एक लीटर है तो हर कैट अलग होगी, एक कैट बहुत कुछ खाती है मगर मोटी नहीं होती, दूसरी कैट बहुत कुछ खाती है मोटी हो जाती है, ये सब कुछ माइक्रोबियोम करता है। सो बेसिकली द माइक्रोबियोम इज स्प्रेड एंड इन्फ्लुएंस्ड बाय डाइट, इनके ऊपर जो भी संस्कार होने हैं वो हम लोग क्या खाते हैं उससे ही होने हैं। आप अगर इसको देखो तो एक दो प्रकार के प्रोसेस चलते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम में। अगर डाइजेस्टिव सिस्टम को देखो तो स्टमक है, स्टमक के बाद स्मॉल इंटेस्टाइन है, स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद कोलोन है। अभी डाइजेस्टिव सिस्टम और ये कैसे कैसे एक एक जगह पे क्या क्या होता है ये देखना बहुत मुश्किल है ये प्रेजेंटेशन में, मगर वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग है कि अगर ऐसा एक कोई खिलौना बना दिया जाए, आदमी को एक ऐसा ट्रांसपेरेंट बना दिया जाए, और अगर देखा जाए कि अगर एक फूड का निवाला, या तो एक कैट को देखा जाए कि उसने एक फूड का निवाला खा लिया, तो वो अंदर जाते जाते कैसे कैसे क्या क्या होता है। अगर आदमी खाता है तो आदमी को एक टाइम तक उसको वो अंदर जाता है, वो समझ में आता है, बाद में उसको कुछ समझ में नहीं आता है, अंधेरे में वो चला गया, फिर उसके ऊपर जो भी संस्कार होने हैं, जैसे हम सोते हैं मगर ये बॉडी के ऑर्गन्स नहीं सोते, तो इधर क्या होता है, स्टमक स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है एब्जॉर्प्शन, स्टमक और स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है डाइजेशन। तो पहले तो डिसोल्यूशन होता है, यानी पहले केमिकल प्रोसेस, एसिडिक प्रोसेस, फिजिकल प्रोसेस, फिर एंजाइमेटिक प्रोसेस, इसमें डिसोल्यूशन, फिर एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन होने के बाद सारे प्रोटीन, फैट, कार्बोहाइड्रेट, जो भी अपने जैसे फैटी एसिड में कन्वर्ट होता है, प्रोटीन में, अमीनो एसिड में कन्वर्ट होता है, कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है, ये सारी चीजें ब्लड ब्लड में जाके पूरे पूरे बॉडी में पहुंचाई जाती है। तो ये दो चीजें हैं जो डाइजेशन की है, और लार्ज इंटेस्टाइन में जो होता है उसको बोलते हैं फर्मेंटेशन। मैंने आपको अभी बताया था सैक्रोलाइसिस, प्रोटियोलाइसिस और लाइपोलाइसिस। सैक्रोलाइसिस इज फर्मेंटेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटियोलाइसिस इज फर्मेंटेशन ऑफ प्रोटीन्स एंड इट इज नोन एज पुट्रीफैक्शन, और लाइपोलाइसिस इज सिंथेसिस ऑफ लिपिड्स। तो यहां पे क्या गया, यहां पे सैक्रोलाइसिस यानी कार्बोहाइड्रेट ज्यादा गया या प्रोटीन ज्यादा गया या लिपिड ज्यादा गया, इसके ऊपर माइक्रोबायोटा क्या बनेगा, वहां का पॉपुलेशन ऑफ बैक्टीरिया क्या होगा, ये डिसाइड होता है। अब अगर नंबर ऑफ बैक्टीरिया देखो तो स्टमक में 10^1, स्मॉल इंटेस्टाइन में 10^3 टू 20^7 और 10^11, ऑलमोस्ट 10^11 टू 10^14 इज इन कोलम पर मिलीलीटर, ये तादाद है इनकी। अब ये हेल्दी माइक्रोबायोटा है, अभी हेल्दी माइक्रोबायोटा में ऐसे ऐसे बैक्टीरिया जो आपने सुने भी नहीं कभी, लॉन्जिट्यूडनली हर इंडिविजुअल है और ये हर इंडिविजुअल की बैक्टीरिया है, हर इंडिविजुअल आप देख रहे हो अलग है, सबका अलग अलग टाइप का माइक्रोबायोटा है, कौन कौन सा किसी में ज्यादा है, कोई किसी में कम है। दूसरी बात
हम लोग हमेशा देखते हैं कि कभी भी डाइजेस्टिव अपसेट हो जाता है। हम माइक्रोबायोटा, जब माइक्रोबायोटा गट की बात करते हैं तो हम हमेशा डाइजेस्टिव अपसेट की भी बात करते हैं। डाइजेस्टिव अपसेट कैन हैपन बिकॉज ऑफ सो मेनी थिंग्स, बट चलो ठीक है, हम लोग ने देख लिया है डाइजेस्टिव अपसेट है हमने, तो हमेशा किया जाता है मेट्रोनिडाजोल को चढ़ा दिया। मेट्रोनिडाजोल देने के बाद पहला जो आप जो पहली फिगर देख रहे हो, जो डे जीरो देख रहे हो, वो बेस लाइन है, यहाँ पे मेट्रोनिडाजोल यूज नहीं हुआ। आप देखोगे कि हरे रंग में प्रोटियो बैक्टीरिया ने एंटोबैक्टीरियस है और नीले रंग में स्ट्रेप्टोकोका है। अभी बेस लाइन में ये हरा और ये नीला, ये डार्क पर्पल या डार्क नीला कितना है, ये बेस लाइन है, इसमें कोई माइक्रो कोई एंटीबायोटिक यूज नहीं हुआ है। मैंने अभी एंटीबायोटिक यूज करना चालू कर दिया डे सेवन में, देखो डे 24 भी एंटीबायोटिक के ऊपर ही है। बैक्टीरियल पॉपुलेशन देखो, बाद में मैंने एंटीबायोटिक बंद कर दिया तो धीरे धीरे ये रिजॉल्व होना चालू कर दिया, फिर भी जो बैक्टीरिया नहीं थे वो बैक्टीरिया आ गए हैं, वो जा नहीं रहे, तो ये रिजॉल्व होते होते बहुत टाइम जाएगा। बहुत बार ऐसा देखा जाता है कि मेट्रोनिडाजोल से डिसबायोसिस होता है। डिसबायोसिस यानी क्या, जो अच्छे बैक्टीरिया थे ये अच्छे बैक्टीरिया, यानी अगर मेट्रोनिडाजोल ने मारना है, एंटीबायोटिक है, बैक्टीरिया को मारना है तो अच्छे को और बुरे को दोनों को भी मारेगा, और जब दोनों को भी मारेगा तो अच्छे जब कम हो जाते हैं तो उसको वापस अपने मुकाम पे आने के लिए, अपने डिसबायोसिस से सिम्बायोसिस में आने के लिए या तो उसके नॉर्मल इक्विलिब्रियम में आने के लिए बहुत टाइम जाता है। और ये डिसबायोसिस की वजह से बहुत बार आपको ये डायरिया वापस आ गया ऐसा दिखता है, क्योंकि डिसबायोसिस है। अभी ये डिसबायोसिस को क्या करें? सो आई जस्ट वॉन्टेड टू टेल यू दैट यूज ऑफ एन एंटीबायोटिक शुड बी डन। आपने एंटीबायोटिक तभी यूज करना है, आपने इन द सेंस वो तो डॉक्टर करता है, डॉक्टर आजकल एंटीबायोटिक बहुत ज्यादा यूज नहीं करते क्योंकि ओनली इफ इट इज नीडेड। बहुत बार देखा गया है कि प्रोबायोटिक का यूज अगर मेट्रोनिडाजोल के साथ करो तो डायरिया का जो डायरिया बाद में उत्पन्न हो सकता है उसके उतना उत्पन्न नहीं होता। सो मेनी टाइम्स यू हैव टू यू यूज एंटीबायोटिक अलॉन्ग विद द along with the probiotic. Only thing is you give some time between the use of antibiotic and use of a probiotic. So ये जो gut health है इसको influence करने के लिए, जैसे कि for example हमको अगर gut health को influence करना है तो gut health को influence करने के लिए हम लोग क्या क्या कर सकते हैं, तो हमने बात की prebiotic की कि हम एक अच्छा fiber food के through दे सकते हैं। और bacteria का ऐसा है कि ये जो bacteria हमारे host यानी होस्ट के साथ जो को एग्जिस्ट होते हैं, जो को इवोल्यूशन होता है, यानी हमारे साथ इवोल्यूशन हो रहा है उनका, तो हमारा होस्ट स्पेसिफिक बैक्टीरिया है। इसका मतलब हमारा पैदाइशी, हम पैदा हुए तब से हमारे जो बैक्टीरिया ग्रो हुए हैं इट इज वेरी होस्ट स्पेसिफिक, यानी वो हमारे हैं, वो हमारे स्पेसिफिक है, हमारे रिसेप्टर्स को अटैच करने के लिए ये बैक्टीरिया सही है, ये सही अटैच हो जाते हैं। ये जो बाहर के बैक्टीरिया है वो उतने सही अटैच नहीं होते, उसको उसका जो उसकी जो ग्रोथ है या उसकी जो मल्टीप्लीकेशन है उसका मल्टीप्लीकेशन नहीं हो पाता है। तो प्रीबायोटिक इज जनरली यूज बिकॉज वी आर गिविंग फूड टू अ बैक्टीरिया विच हैज इवॉल्व अलॉन्ग विद द होस्ट, यानी होस्ट के साथ वो इवॉल्व हुआ है, तो उसको हम लोग खाना देते हैं तो प्रीबायोटिक यूज करते हैं। तो प्रीबायोटिक के साथ कभी कभी प्रोबायोटिक भी यूज करते हैं। प्रोबायोटिक क्या है? प्रोबायोटिक इज अ लिविंग ऑर्गेनिज्म। मैं प्रोबायोटिक के बारे में आपको बहुत डिटेल में थोड़ा सा डिटेल में और बताऊंगा, मगर लैक्टोबैसिलस, बिफिडोबैक्टर, सैक्रोमाइसिस सर्विसेज, ये प्रोबायोटिक है जो बहुत बार हम लोग हमारे कैट्स के लिए, हमारे डॉग्स के लिए, इवन ह्यूमंस आर यूजिंग इट। और तीसरी बात है पोस्टबायोटिक। पोस्टबायोटिक मैंने आपको वो बताया कि प्रीबायोटिक के ऊपर जो बैक्टीरिया अटैक करता है और जो मेटाबोलाइट बनाता है उसको बोलते हैं पोस्टबायोटिक। और ये पोस्टबायोटिक है जो अच्छा या बुरा होता है, यानी सब प्रोबायोटिक अच्छे नहीं होते, कुछ बुरे भी होते हैं, तो ये अच्छा ही या बुरा ही निर्माण करते हैं, तो उसके लिए कौन सा पोस्टबायोटिक निर्माण हो ये अपने हाथ में है। सो फूड, व्हाट फूड यू गिव इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। तो आप जो खाना दोगे उसके ऊपर वो टाइप के बैक्टीरिया ग्रो हो जाएंगे, वो टाइप के पोस्टबायोटिक्स बनेंगे जो हमारे बदन के लिए अच्छे हैं, जो हमारे सेल्स को एनर्जी देंगे, जो हमारे हमको इम्यूनिटी देंगे, जो हमारे हमको विटामिन के, विटामिन बी 12 ऐसे विटामिन बनाएंगे, हमारी इम्यूनिटी बनाएंगे। सो इफ यू लुक एट द फंक्शंस ऑफ द माइक्रोबियोम, द
तो फंक्शंस ऐसे है कि इंटरस्टाइनल बैरियर मेंटेन करना, डाइजेशन को बरकरार रखना, पेट खराब होने नहीं देना, प्रमोट सेल्फ टॉलरेंस. अभी ये इम्यून सेल्स को ये सिखाते पढ़ाते भी है, ये उनको बताते हैं कि किनको मारना है इनको नहीं मारना है, तो उनके फेवरेबल बैक्टीरिया उनको नहीं मारना है. इवन जब जब बच्चा होता है, जब इन्फेंट होता है, तो इन्फेंट जब होता है तो उसके बर्थ कैनाल में पहले संस्कार तो प्रोबायोटिक के बर्थ कैनाल में होते हैं. बाद में यही बैक्टीरिया है जो ओरल टॉलरेंस के बारे में बात करते हैं. तो ओरल टॉलरेंस यानी क्या, कि ओरली इवन फूड फूड एज एंटीजन, इफ यू लुक एट फूड, फूड इज ऑल्सो एन एंटीजन, तो उसको रिएक्ट नहीं करना है, ये सिखाने का काम करते हैं. तो कन्वर्जन ऑफ बाइल सॉल्ट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. यहाँ पे बाइल सॉल्ट जो है वो बड़ा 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 रोल प्ले करते हैं. अगर बाइल सॉल्ट अगर बाइल सॉल्ट जैसे कि प्राइमरी बाइल सॉल्ट है, 95% एब्जॉर्ब हो जाता है डाइजेस्टिव सिस्टम में, बाद में इंटेस्टाइन लार्ज इंटेस्टाइन में आता है, वहां पे अगर इसको सेकेंडरी बाइल सॉल्ट में कन्वर्ट किया गया तो ठीक है, नहीं तो फिर प्राइमरी बाइल सॉल्ट जो है वो ऐसे बैक्टीरिया को बढ़ावा देता है जो आईबीडी फॉर्म करे. तो ये बड़ा बड़ा कॉम्प्लेक्स है, ये प्रेजेंटेशन में मैं इतना नहीं कर सकता हूं. आपको अगर समझ में आए कि हाउ इंपॉर्टेंट इज माइक्रोबायोटा, हाउ इंपॉर्टेंट इट इज टू रेस्पेक्ट द माइक्रोबियोम, रेस्पेक्ट दैट इकोसिस्टम विच इज स्टेइंग विद अस फॉर अ प्रीटी लॉन्ग टाइम, इवोल्यूटेड विद अस फॉर अ पीरियड ऑफ टाइम. कार्बोहाइड्रेट फर्मेंटेशन, प्रोडक्शन ऑफ अदर पोस्टबायोटिक्स जैसे कि ब्यूटारेट्स है, प्रोपियोनेट्स है, तो ये प्रोड्यूस करते हैं. विटामिन सिंथेसिस, विटामिन के, फोलेट, मायोटिन, डिग्रेडेशन ऑफ ऑक्सीजेट्स और अदर्स, मेनी फंक्शंस आर देयर. प्रोबायोटिक्स कौन से रहते हैं, लैक्टोबैसिलस ग्रुप है, बिफिडोबैक्टेरियम ग्रुप है, फिर बैसिलस ग्रुप है, सैक्रोमाइसिस सर्विसी है, एंट्रोकोकस फिकालिस है, स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलस है, तो ये सारे प्रोबायोटिक्स है. तो प्रोबायोटिक्स आर डिफाइंड एज लाइव माइक्रो ऑर्गेनिजम्स व्हेन एडमिनिस्टर्ड इन एडिक्वेट अमाउंट्स कन्फर अ बेनिफिशियल हेल्थ इफेक्ट फॉर द होस्ट. तो फीचर क्या होने चाहिए प्रोबायोटिक के, प्रोबायोटिक नॉन पैथोजेनिक होने चाहिए, यानी अपने को कोई रोग निर्माण नहीं करना चाहिए, उन्होंने नॉन टॉक्सिक होने चाहिए, उन्होंने गैस्ट्रिक एसिड को रेजिस्ट करना चाहिए. जैसे कि आपने प्रोबायोटिक खाया तो उसने अपने जो स्टमक में इतना एसिडिक हाइड्रोजन क्लोराइड प्रोड्यूस होता है उसके परे जाना चाहिए, उसमें उसने मरना नहीं चाहिए. एडेर टू द गट एपिथेलियल टिश्यूज, गट एपिथेलियल को अटैच होना चाहिए उन्होंने. प्रोड्यूस एंटीबैक्टीरियल सब्सटेंसेस, इट शुड परसिस्ट फॉर शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम इन द गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट. जैसे कि गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में मूवमेंट होती है, तो ये मूवमेंट के साथ जल्दी जल्दी वो बाहर नहीं निकलनी चाहिए, उन्होंने वहां पे कुछ टाइम तक रहना चाहिए. Able to resist the antibacterial mechanism that operate in the gut. In antibacterial जो भी mechanism अपने inherently अंदर है उसको भी उन्होंने resist करना चाहिए. It should avoid the effect of peristalsis, यानी जो movement हो रही है उसको avoid करना चाहिए, उसने बहना नहीं चाहिए उसके साथ. It should resist the bile acids. तो इतने सारी चीजें खूबियां एक आध probiotic में होनी चाहिए तब वो effective होता है. तो हमने probiotic दिया, हमको अच्छा लगा, मगर वो probiotic अगर गैस्ट्रिक एसिडिटी को पास नहीं कर सकता है, अगर वो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट को पास नहीं कर सकता है, अगर वो एंटीबैक्टीरियल सब्सटेंसेस प्रोड्यूस नहीं कर सकता है, तो उसका क्या काम. तो यू शुड बी वेरी वेरी गार्डेड एंड वेरी वेरी नॉलेजेबल ऑफ व्हाट आर यू यूजिंग. सो प्रीबायोटिक फाइबर, जो हम फाइबर की बात करते हैं, तो प्रीबायोटिक फाइबर ऑल फाइबर्स आर नॉट इक्वल. तो फाइबर अलग अलग टाइप के होते हैं, सोल्यूबल होते हैं, इनसोल्यूबल होते हैं, डाइजेस्टिबल होते हैं, इनडाइजेस्टिबल होते हैं, फर्मेंटेबल होते हैं, नॉन फर्मेंटेबल होते हैं. तो हमको प्रीबायोटिक फाइबर जो बैक्टीरिया अटैक करे, डाइजेस्ट करे, फर्मेंट करे, ऐसे फाइबर कौन से हैं? तो ऐसे फाइबर वो है जो फर्मेंटेबल है. अभी सोल्यूबल काय के लिए चाहिए, क्योंकि वो पानी को एब्जॉर्ब करे. इनडाइजेस्टिबल काय के लिए चाहिए, क्योंकि वो बल्क दे. तो हर फाइबर का एक रोल होता है. तो फाइबर के अलग अलग रोल होते हैं कि मुझे अगर कैट में पानी एब्जॉर्ब होना चाहिए तो मैं सोल्यूबल फाइबर यूज करूंगा. जनरली सोल्यूबल फाइबर्स आर आल्सो फर्मेंटेबल. तो सोल्यूबल फर्मेंटेबल फाइबर विल गिव दैट सबस्ट्रेट टू द बैक्टीरिया टू फॉर्म द ब्यूटारेट्स, द शॉर्ट चेन फैटी एसिड्स एंड प्रोड्यूस हेल्थ. दूसरा है सेलुलोज. सेलुलोज में डालता हूं तो मैं बल्क ले लेता हूं, मैं साइलियम यूज करूंगा तो मैं पानी को एब्जॉर्ब कर लेता हूं. अगर मैं सेलुलोज यूज करता हूं तो मैं बल्क देता हूं, और प्रीबायोटिक यूज करता हूं तो मैं
एनर्जी देता हूं। तो ये फाइबर अलग अलग टाइप के होते हैं, फाइबर के अलग अलग रोल होते हैं, जैसे कि वाटर होल्डिंग है, साइलियम है, पी फाइबर है, बल्किंग है, बल्क होना यानी बड़ा होना, तो बिट पल्प है, सेलुलोज है, फिर पॉलीफिनॉल कंटेनिंग फाइबर, ये नया कुछ है। ये नया कुछ क्या है कि पॉलीफिनॉल रहने वाला, पॉलीफिनॉल इज अ सब्सटेंस विच कैन बी एंटी ऑक्सीडेंट, विच कैन बी एंटी इंफ्लेमेटरी, इट कैन बी एंटी माइक्रोबियल एंड इट कैन ऑल्सो बी अ प्रीबायोटिक। तो ऐसा एक सब्सटेंस है जो प्रीफिनॉल कंटेनिंग फाइबर्स होते हैं, जैसे कि साइट्रस पल्प है, फ्लैक्स सीड है, तो ये ब्रेक डाउन होके इसका पॉलीफिनॉल अलग हो जाता है और वो फिर प्रीबायोटिक करके काम कर सकता है, वो एंटी इंफ्लेमेटरी करके काम कर सकता है। ये नया रिसर्च है। तो ये ऐसे सब फाइबर्स हैं जो प्रीबायोटिक करके काम करते हैं। सो बेसिकली व्हेन इट कम्स टू, जैसे मैंने बताया आपको कि एक डाइजेशन पार्ट है, एक फर्मेंटेशन पार्ट है। तो डाइजेशन पार्ट अपना होता है स्टमक और स्मॉल इंटेस्टाइन में, जो फर्मेंटेशन पार्ट है वो होता है लार्ज इंटेस्टाइन में। अगर लार्ज इंटेस्टाइन में मैं पूछूं आपको कि कार्बोहाइड्रेट मुझे ज्यादा चाहिए या प्रोटीन, तो कार्बोहाइड्रेट जब HCFAs बनाते हैं, शॉर्ट चेन फैटी एसिड बनाते हैं, वो जो मेरे लिए, मेरे बदन के लिए, मेरे हेल्थ के लिए ये जरूरत है, जरूरतमंद है, तो मैं कार्बोहाइड्रेट ज्यादा आने दूंगा या प्रोटीन ज्यादा आने दूंगा, जहां पे इंडोल बनते हैं, अमोनिया बन रहा है, सल्फाइड बन रहा है, फिनॉल बन रहा है, अमाइन बन रहे हैं, हाइड्रोजन पेरोक्साइड, हाइड्रोजन सल्फाइड गैस बन रहा है, ब्रांच चेन फैटी एसिड बन रहे हैं। अभी शॉर्ट चेन फैटी एसिड्स और ब्रांच चेन फैटी एसिड्स में बहुत अंतर है, तो डोंट कंफ्यूज। तो ये सब बन रहा है, तो मैं चाहूंगा कि मेरे लार्ज इंटेस्टाइन में कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन से ज्यादा आए। इफ प्रोटीन इज नॉट फुल्ली डाइजेस्टेड, मैं क्यों बोल रहा हूं ये, इफ प्रोटीन, इफ प्रोटीन अगर पूरा डाइजेस्ट नहीं हुआ और वो लार्ज इंटेस्टाइन में आ गया, तो हाइड्रोजन सल्फाइड इंडोल्स एंड फिनॉल्स और ब्रांच चेन फैटी एसिड्स बनाता है और ये हानिकारक है। ये ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम इट कैन क्रिएट प्रॉब्लम्स फॉर द किडनी। सो फंक्शन ऑफ द फाइबर इज टू सपोर्ट फीड द माइक्रोबायोम, प्रमोट रेप्लिकेशन ऑफ गुड माइक्रोबायोटा, माइक्रोबायोम बाय माइक्रोऑर्गेनिजम्स, सोर्स ऑफ पोस्टबायोटिक्स दैट नरिश कोलोनोसाइट्स, एंड कोलोनोसाइट्स इन सेल्स ऑफ द लार्ज इंटेस्टाइन, उसको एनर्जी देने के लिए काम आते हैं, prolong the digestion and absorb of the nutrients in the small intestine, small intestine का digestion थोड़ा सा prolong करके absorption ज्यादा बना सकते हैं, normalization of the motility, motility of the intestine को बरकरार रखते हैं, motility नहीं होगा तो constipation होता है ना, constipation होता है तो हम सोचते हैं कि fiber कम है, तो वो fiber कौन से type का कम है वो भी हमको सोचना चाहिए, इसको कौन सा fiber, कौन सी fiber की जरूरत है, promotes immune function, I already told you microbiota can affect immune function, it improves the GI mucosal health, म्यूकस बनाने का जो काम है वो करता है, तो म्यूकस होने के कारण जो सेल्स है, इंटेस्टाइनल सेल्स है, वो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में, डायरेक्ट अटैक नहीं होता बैड बैक्टीरिया का, टॉक्सिन्स का, और वो एब्जॉर्ब नहीं होता और वो अपने सिस्टमिक ब्लड सर्कुलेशन में आके और जगह पे जाके इफेक्ट नहीं करता। जैसे कि आपका स्किन प्रॉब्लम भी हो सकता है, आपका स्किन प्रॉब्लम और एक्सेस हो सकता है गट का, गट एक्सेस इज एवरीवेयर, गट टू स्किन एक्सेस है, गट टू हार्ट एक्सेस है, गट टू लिवर एक्सेस है, गट टू ओबेसिटी है, गट टू एंग्जाइटी है, गट टू किडनी है। तो गट अच्छा रहेगा तो हम कोशिश करेंगे कि सब कुछ अच्छा रहे। तो इसके लिए वी एट हिल्स डू अ लॉट ऑफ वर्क ऑन दिस। आप लोग सब ये प्रोडक्ट को तो यूज करते हो, आईडी जो बेसिकली वी हैव आईडी एंड आईडी लो पैट विच वी यूज इन पैंक्रियाटिक इनसफिशिएंसी लो पैट, एंड आईडी इज यूज फॉर डाइजेस्टिव अपसेट्स। Many of the people who are using ID on chronic issues also, many a times we use hydrolyzed protein when there is a problem on food insensitivity. So ye ID hai, ye ID kaise kaam karta hai, to basically whenever there is a digestive upset, we have abnormal GI tract, we have poorly digested ingredients, and then these ingredients will create an unhealthy microbiota. And then excess water, because there is no absorption of the water in the mucosa, so excess water and there is a diarrhea. So highly digestible nutrients with vitamin B and electrolytes, because pani ja raha hai, to electrolytes bhi ja rahe hai, to usko substitute karna hai apne ko. Prebiotic fiber, which is a good fiber to it will give help to the microbiome, to the intestinal mucosa, intestinal cells. And then psyllium to absorb all the water.
सो आपको रेगुलेटरी बॉयल मूवमेंट रेगुलेट हो जाता है और स्टूल के ये इंप्रूव हो जाती है. सो बेसिकली व्हेनेवर देयर इज अ गैस्ट्रोएंटेराइटिस, व्हेनेवर देयर इज अ पार्वो, व्हेनेवर देयर इज एनीथिंग व्हिच इज रिलेटेड टू द गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट एंड रिलेटेड टू अ गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल इफेक्ट, इट इज बेटर टू फीड व्हेनेवर द गट इज रेडी. फीड द गट, फीड द गट यानी क्या, हम गट का फूड देंगे, यानी क्या गट के सेल का फूड देंगे. तो गट के सेल को वापस अच्छा करना ये जरूरी है. एंड आप कितनी भी ड्रिप देंगे तो वो सेल को आप नरिश नहीं कर सकते. सेल को नरिश करने के लिए आपको प्रीबायोटिक की जरूरत है. और ये प्रीबायोटिक कहां से आएगा, फूड से आएगा. तो जब भी उसकी उल्टी बंद हो, जब भी वो खाना खा सके, उसको ये खाना देना जो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल हम लोग बोलते हैं रिकवरी, देना बहुत जरूरी है. सो बेसिकली माइक्रोबायोटा इज व्हाट, द माइक्रोबायोटा इज अ गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट जीआईटी, इज होम टू अ कॉम्प्लेक्स इकोसिस्टम ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स नोन एज माइक्रोबायोटा. ये माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है जो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में रहते हैं. ये कौन कौन होते हैं, ये बैक्टीरिया होते हैं, फंजाई होते हैं, प्रोटोजोआ होते हैं, आर्किया होते हैं. ये कितने नंबर में रहते हैं, 100 trillion 10^14 माइक्रो ऑर्गेनिजम्स. आपको क्या लगता है ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म का वेट क्या होगा, व्हाट शुड बी द वेट ऑफ द माइक्रो ऑर्गेनिज्म. वी कंसीडर दिस माइक्रो बियोम, दिस होल इकोसिस्टम टू बी अ कंप्लीटली सेपरेट ऑर्गन वेयर देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स हैपनिंग देयर, इट्स लाइक एन ऑर्गन. तो ये 10^14 माइक्रो ऑर्गेनिजम्स मींस द बैक्टीरिया इन योर जीआईटी वुड रीच टू द मून एंड बैक 130 times. इतना है, ये डेंसली पॉपुलेटेड है, बहुत छोटे हैं, मगर एकदम छोटी सी एरिया ऑक्यूपाई करते हैं, मगर बहुत ज्यादा है. इनका वजन तकरीबन 1.5 to 2 kilos है. सो देर आर मेनी बैक्टीरिया, एज मेनी बैक्टीरिया एज ह्यूमन सेल्स इन योर बॉडी. सो हाउ मच डू यू थिंक द माइक्रोबायोटा ऑफ अ पर्सन वेज, इट वेज अराउंड 1 to 2 kgs. सो कौन से माइक्रोबायोटा होते हैं, अच्छे होते हैं, बुरे होते हैं, जैसे लैक्टोबैसिल है, बिफिडोबैक्टीरियम है, एंट्रोकोकस स्पेशियम है, सिलेक्टेड इकोला है, सिलेक्टेड ईस्ट है. बाहर कौन है, सिलेक्टेड बैक्टेरियोइड्स है, फ्यूजोबैक्टेरियम है, एंट्रोकोकस फेकलिस है, पैथोजेनिक इकोला है, इंटेस्टाइनल हेलिकोबैक्टर है. ये बैड बैक्टीरिया है. तो गुड बैक्टीरिया में बहुत सारी डायवर्सिटी होती है. अभी ये डायवर्सिटी जब खत्म हो जाती है या कम हो जाती है, तभी आपको डाइजेस्टिव अपसेट दिखते हैं. सो ये कोलोन है, ये कोलोन के फंक्शन है. जैसे फॉर एग्जाम्पल फंक्शन ऑफ द जीआई माइक्रोबायोटा, या तो जो जीआई के बैक्टीरिया, वो क्या क्या करते हैं, वो डाइजेशन करते हैं, फर्मेंटेशन ऑफ फाइबर, सिंथेसिस ऑफ विटामिंस, मेटाबोलाइजिंग बाइल एसिड्स, यानी प्राइमरी बाइल एसिड जो भी आया उसको सेकेंडरी बाइल एसिड्स में कन्वर्ट करते हैं, इनहिबिट्स पैथोजेंस, जो बुरे बैक्टीरिया इनको कॉम्पिटेटिवली इनहिबिट करते हैं. जितना खाना उनको अच्छा खाना दोगे तो उतने वो बढ़ेंगे, उतने वो बैड बैक्टीरिया को इनहिबिट करेंगे, उतना वो ऑक्यूपाई करेंगे जगह और बैड बैक्टीरिया को इनहिबिट करेंगे. बाकी वो ऐसा कुछ बनाते हैं, बैक्टेरियोसाइडिंग करके बनाते हैं, वो डायरेक्टली बैड बैक्टीरिया को मार देता है. तो एक्सक्लूजन एंड डायरेक्ट इनहिबिशन ऑफ द बैड पैथोजेंस. देन एपिथेलियल बैरियर फंक्शन, म्यूकस प्रोडक्शन. म्यूकस प्रोडक्शन इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, एंड म्यूकस इज समथिंग विच इज प्रोटेक्टिंग द इंटेस्टाइनल सेल्स फ्रॉम टॉक्सिन्स, फ्रॉम पैथोजेनिक बैक्टीरिया, एंड इट इज वाइटल फॉर एपिथेलियल इंटीग्रिटी. Immune system stimulates and modulates the immune system, encourages tolerance. जब intestinal cell ऐसी चीजें produce करेगी जो अच्छे bacteria को भी मारना चालू कर दे, यानी cell को kill करना चालू कर दे, तो क्या होगा आप सोचो. तो ये जब होता है, जब अच्छे bacteria को कोई ऐसे बैक्टीरिया सब्स्टिट्यूट कर देते हैं, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल क्लॉस्ट्रिडियम डिफिसिल. क्लॉस्ट्रिडियम डिफिसिल इज इक्विवेलेंट टू हैविंग एन एविड. सो क्लॉस्ट्रिडियम डिफिसिल, अगर क्लॉस्ट्रिडियम डिफिसिल को इनहिबिट करना है, तो बाइल सॉल्ट, प्राइमरी बाइल सॉल्ट को, अगर प्राइमरी बाइल सॉल्ट रहे तो इसको इसके लिए खाना है. अगर प्राइमरी बाइल सॉल्ट को सेकेंडरी बाइल सॉल्ट में कन्वर्ट करो तो इसको इनहिबिट करती है. तो इतना सब कुछ चलता रहता है. तो ये डिसबायोसिस यानी क्या, डिसबायोसिस यानी जो इक्विलिब्रियम है अच्छे और बुरे में, वो अच्छे और बुरे का डिसबायोस जो इक्विलिब्रियम है वो
बिगड़ जाना, इसको बोलते हैं डिसबायोसिस। सो माइक्रोबियल इंबैलेंस ऑन और विद इन द बॉडी, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल डिजीजेस, इंफेक्शन, इंफ्लेमेशन, मोटिलिटी इश्यूज, क्या क्या कौन कौन कॉज करेगा डिसबायोसिस को, तो ये इंफेक्शन करेगा, इंफ्लेमेशन होगा तो डिसबायोसिस होगा, मोटिलिटी इश्यूज इंटेस्टाइन की होगी तो डिसबायोसिस होगा, ड्रग इंड्यूस्ड हो सकता है, एंटीबायोटिक्स की वजह से हो सकता है, हॉर्मोन्स की वजह से हो सकता है, अननेसेसरी एंटीबायोटिक्स देना शुड बी अवॉइडेड, विदाउट रीजन शुड बी अवॉइडेड, इट हैज टू बी गिवन अंडर अ स्पेशलिस्ट कंट्रोल ओनली। एंटीबायोटिक्स तभी देना है जब जरूरी है, अनऑप्शनल एंटीबायोटिक्स देना यानी प्रॉब्लमेटिक है, एंटीबायोटिक्स देने से आईबीडी भी होने के चांसेस होते हैं, ये आप याद रखो। डायटरी चेंज, डायटरी इंडिस्ट्रिक्शन, प्रोलॉन्ग फास्टिंग, बहुत बहुत ज्यादा फास्टिंग कर लिया या तो कुछ भी अनाप शनाप खा लिया, स्ट्रेस, जैसे ट्रैवल है, हम लोग ट्रैवल कर रहे हैं, जैसे जैसे किटन को भेज रहे हैं या तो शो के लिए जा रहे हैं या कैनेडा कैटरी में हम लोग भेज रहे हैं, तो स्ट्रेस ऑल्सो इज अ वेरी बिग फैक्टर। तो हर टाइम कोई भी चीज होती है वो धीमे से करना है, चेंज करना है डायट तो धीमे से करना है, स्ट्रेस वाली चीजें हैं तो उसको आदत डालनी है, शोज में डालना है तो एकदम से शो में मत डालना, उसको बाहर निकालने की आदत करो, उनको थोड़ा सा ट्रैवल करने की आदत करो, कैनल कैटेगरी विजिट करना चालू करो, तो ये सब आप कर सकते हो। लाइफ स्टेज विनिंग इज अ वेरी स्ट्रेसफुल पीरियड, सो विनिंग है, ओल्ड एज है, तो ये सब चीजों में डिसबायोसिस यानी इक्विलिब्रियम ऑफ द गुड बैक्टीरिया एंड बैड बैक्टीरिया विल बी अफेक्टेड। क्लिनिकल साइंस क्या होगी, डायरिया होगा, वॉमिटिंग होगा, एपेटाइट चेंज होगा, एनोरेक्सिया हो सकता है, वेट लॉस हो सकता है, एब्डोमिनल पेन हो सकता है, फ्लैटुलेंस यानी गैस हो सकता है, बुरबुरगामी यानी आवाज आना होता है ना, उसको बुरबुरगामी बोलते हैं, फिर लिथार्जी यानी एकदम से बैठ जाना, कुछ काम ना करना, डिप्रेशन में आना, ये सारी चीजें इफेक्ट दिखते हैं। सो हाउ डिसबायोसिस कैन कॉन्ट्रीब्यूट टूवर्ड्स लीकी गट, लीकी गट यानी क्या, लीक कर रहा है क्या, यानी टट्टी हो रही है पतली। सो माइक्रोबायोटा सपोर्ट्स द इंटीग्रिटी ऑफ द गट, यानी मैंने हमेशा आपको बताया कि इंटेस्टाइनल सेल की एनर्जी आती है ब्यूटारेट से, तो ये ब्यूटारेट बनाता कौन है, तो माइक्रोबायोटा, अच्छा माइक्रोबायोटा, इसको क्या चाहिए, अच्छा प्रीबायोटिक चाहिए, तो ये प्रीबायोटिक अच्छा होगा तो ये सब नहीं होगा, अगर नहीं होगा तो ये सब होगा। सो प्रोड्यूसिंग ब्यूटारेट A key energy source, promoting mucus production, modulating the immune system, ये सारी चीजें होगी तो लीकी गट नहीं होता। तो यहाँ पे क्या होता है कि ये इंटेस्टाइनल जो सेल है इसके ऊपर ये जो म्यूकोसा है, जहां पे जो एक विलय होते हैं, विलय एब्जॉर्ब करते हैं, जो विलय, ये इम्बैलेंस इन माइक्रोबायोटा कैन डैमेज द गट लाइनिंग, रिड्यूसिंग द इंटीग्रिटी एंड अलाउिंग ऑल द टॉक्सिन्स, ऑल द बैक्टीरिया टू क्रॉस एंड कम इन टू द ब्लड स्ट्रीम कॉजिंग प्रॉब्लम्स, इसमें होता है लीकी गट। So this can result also into a chronic low-grade systemic inflammation and has been linked to insulin resistance, type 1 diabetes and immune system deregulation. So ये gut microbiota जो है और ये gut की जो system है ये इतना सब कुछ कर सकती है, तो क्या हमको gut को healthy रखना जरूरी है या नहीं है, बिल्कुल जरूरी है। So dysbiosis and disease, but dysbiosis and disease कौन से होते हैं, diarrhea, ARD, SIBO, IBD, IBS, autism, asthma, eczema, arthritis, obesity, osteoporosis, colon cancer, prostate cancer, depression, diabetes, arterial disease, Crohn disease, इतना सब कुछ हो सकता है। माइक्रोबायोटा इन प्रेस, आप अगर ये माइक्रोबायोटा की इंपॉर्टेंस, ये आदमी ने जब इसको स्टडी करना चालू किया है तो इसकी स्टडी इतनी इतनी की है, तो इसको इतना इसको प्रेस में इतना उछाला हुआ है, आप अगर देखोगे तो ये हर बॉडीली सिस्टम को इफेक्ट करता है। सो ये कौन सी सिस्टम को इफेक्ट नहीं करता है, आई, ब्रेन, हार्ट, स्टमक, किडनी, बॉयल्स, स्किन, लिवर, लंग्स, टीथ। जब टीथ की बात आती है तो हम कैट के टीथ कितने बार साफ करते हैं, अभी कैट के जो टीथ के ऊपर जो बैक्टीरिया है बहुत बार वो एसिडिक पीएच में से इंटेस्टाइन तक नहीं पहुंचेंगे, पर कुछ कुछ बैक्टीरिया जैसे क्लिप्सिला है पहुंच सकते हैं, जब भी डिसबायोसिस हो और अच्छे बैक्टीरिया निकल गए और क्लिप्सिला को अगर उधर चांस मिल गया, वो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट है, तो वो क्लिप्सिला जो है वो आईबीडी कर सकता है। तो दांत को साफ रखना भी बहुत जरूरी है। तो ये सिर्फ वो दांत देखा तो मुझे याद आया तो मैंने बता दिया। तो इट इज बेटर टू यूज फॉर यू टू यूज एंजाइमेटिक पेस्ट, यू मे यूज
you know, the dental hygiene products. We at Beeper have a lot of dental hygiene products which you can use. We have paste, we have enzymatic paste, we have powder, we have gels, we have something to put in the water, we have dental sticks. Not dental sticks for the cats, but a lot of people are using drops in the water. So all these things can be affected. We don't want to get into all this, but we will get into microbiota and obesity. What was seen is that in a obese, in a lean person, there were certain bacteria which were predominant. So Bacteroidetes, Bifidobacterium, then Lactobacilli, Akkermansia, Christensenella. Akkermansia is a very amazing bacteria. It is tested on a mice, fat mice. It did not allow that fat mice, when the fat mice was reduced to become lean because of the Akkermansia present. So Christensenella is also amazing. If this bacteria happens to be in our body or in the cat's body, what it will do is it will not allow it to go obese. Permicutis or low diversity है. Permicutis is Clostridia है, E. coli है. ये थोड़ा ज़्यादा प्रमाण में दिखता है जब obesity होती. So when a microbiota transplant was done from an obese person into a recipient mice, it increased the obesity in a mice. यानी मैंने अगर एक मोटे आदमी का माइक्रोबायो एक ट्रॉपिकल ट्रांसप्लांट मैंने रेसिपिएंट माइस में कर दिया तो उसको उसकी उसकी मोटाई बढ़ गई. अगर वही लीन मैंने कर दिया तो वो लीन रहा. सो नॉट ओनली कैन अ माइक्रोबायोटा इन्फ्लुएंस एनर्जी एक्सट्रैक्शन फ्रॉम द डाइट, इट ऑल्सो हैज बीन शोन टू इन्फ्लुएंस द सैटिएटी लेवल, यानी पेट भरा हुआ लगना, एंड ग्लूकोज इंसुलिन रेगुलेशन. कट ब्रेन एक्सिस. Transplanting feces from a depressed person in a rat makes the cat rat depressed. एक depressed आदमी है, उसको मैंने उसका उसका feces या उसकी टट्टी मैंने transplant कर दी rat में, तो वो rat depressed हो गया. Transplanting the feces of a person with Parkinson's disease into a mouse with a genetic predisposition of Parkinson leads to development of symptoms in the mouse. It is estimated that approximately 90% of your body's serotonin is produced in the gut. Serotonin ये ऐसी चीज़ है जो आपको feeling of goodness, feeling of happiness create करता है. Dopamine, serotonin ये हम cat में जब भी आपको FIC का problem आता है तो stress related है, और stress को कम करना है तो हम बहुत बार tryptophan use करते हैं, हम बहुत बार caseinates use करते हैं, तो हम basically यही use करने की कोशिश करते हैं कि वो उनका उनका स्ट्रेस लेवल कम रहे, उनको हैप्पीनेस फील हो, ये करने की हम कोशिश करते हैं. सो दिस इज व्हाट इज अ गट ब्रेन एक्सिस इन ह्यूमन बीइंग्स. देयर इज अ प्रोडक्ट नोन एज बायोकुल्ट. दिस बायोकुल्ट हैज प्रोबायोटिक्स, और ऐसा देखा गया है कि 100 पेशेंट्स विद क्रॉनिक और एपिसोडिक माइग्रेन्स गिवन बायोकुल्ट और प्लेसिबो फॉर 8 weeks, the frequency of attacks significantly reduced in the probiotic group, 40% versus 1% change. Migraine intensity was also significantly improved. Yani migraine hona bhi kam, yani migraine ke attack aana bhi kam ho gaya. Abhi ye Biocult bhi Protexin ka product hai. Ye hum Protexin abhi launch kar rahe hain India mein. So Protexin is a prebiotic probiotic products. So human ke liye hai, human products. Pfizer is marketing it, the human products of Protexin are marketed by Pfizer. So yeah, basically when you talk about probiotics, what are probiotics? Maine aapko pehle hi bataya tha, live microorganisms which when administered in adequate amounts confer a health benefit on the host. The only probiotics which are registered in dogs and cats are Enterococcus faecium strain E1705, Enterococcus faecium strain 4B1007. So these are the only strains which are registered for dogs and cats in Europe. So basically, how should be the probiotic? It should be non-pathogenic. Then it should be live, viable cells. मैंने पहले बोला वो live रहने चाहिए, वो मरे हुए नहीं रहने चाहिए, तो उसकी system होती है.
कि लाइव अगर मैंने फूड में डाल दिया तो उसको एक्सट्रूजन में मारा जाएगा, तो उसको आपको आपको स्प्रे करना पड़ेगा. तो दिस लाइव वायबल सेल्स व्हेन यू आर यूजिंग इन अ सप्लीमेंट हैव टू बी फ्रीज ड्राइड. तो स्पेशलाइज मैन्युफैक्चरिंग कंडीशंस, रिड्यूस टेम्परेचर एंड ह्यूमिडिटी, माइक्रोबियल टेस्टिंग, 2 years shelf life. So features again, you should be, it should be non-pathogenic, it should be live, viable, present in sufficient quantities. Number mein hona chahiye. At least it should be 1 into 10 days to 9 colony forming units per kg of product. Kam rahega to kya farak padega? Kuch nahi padega. We have seen that there are 10 days to 11, 10 days to 14 CFUs of, the number of bacteria. If you put only 100 or 200, it's not going to make any difference. So you have to have the numbers. So recommended is 1 into 10 raised to 9 CFU per kg of product. So this product should not be, it should survive the pH of the stomach. मैंने आपको पहले ही बोला था stomach के पार होना चाहिए उसने. इस stomach के पार ये जो enterococcus patium है stomach के पार होता है. So it has to have a proven health benefits. ये जो गंदे bacteria है जैसे E. coli है, Clostridium है, इसको इसने मारना चाहिए, ये मारता है. Prebiotics are substances that are selectively used by host microorganisms. यानी जैसे ये prebiotics जैसे तो जो food है, probiotic का यानी bacteria का food है, तो ये basically resist करना चाहिए इसने gastrointestinal acidity को, enzyme को, absorption को, fermented by intestinal microbiota. ये large intestine तक पहुंचना चाहिए इसने. Encourage the growth and activity. Small intestine और large intestine दोनों में पहुंचना चाहिए इसने. Stomach को पार करना चाहिए. So there are various kind of prebiotics. Fructooligosaccharide is fermented very quickly, or fructooligosaccharide and acacia are the prebiotics which will cover almost entire digestive tract, in the sense entire colon. And a small intestine or large intestine cover karegi, wahan pe bacteria ko khana pahunchayegi. So this is a graph where you see a symbiotic, or it's a collective effect of having acacia and FOS. तो ग्राफ में आपको देखा ये जो नीले रंग का प्रीबायोटिक है टुगेदर है तो उसका इफेक्ट ज्यादा है. सो एफओएस सिग्निफिकेंटली रिड्यूसेस द बैक्टीरियल काउंट, गम एरेबिक इंक्रीजेस द लैक्टोबैसिलाई, बिफिडोबैक्टर, लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया विच आर गुड बैक्टीरिया. एसिड पीएच प्रोड्यूस होना इंटेस्टाइनल ल्यूमन में बहुत जरूरी है टू अवॉइड द ग्रोथ ऑफ बैड बैक्टीरिया. So this is a gastrointestinal range of protection. Prevolin is one product, and you have, this is for acute diarrhea. And we also have something for chronic diarrhea. Chronic diarrhea can be used. It is used in IBD, neoplasia, secondary diseases, chronic infection, SIBO, IRD, IBS, colitis. It has some fiber. So this is pro fiber. It has soluble fibers, it has insoluble fibers. So sugar beet has mein, psyllium hai, cellulose hai. Basically, additional dietary fiber used for anal gland impactions, chronic digestive upsets, weight loss, diabetes mellitus, coprophagia. So this products will be available shortly. It will be available through veterinarians. So produces short chain fatty acids for colon, enhanced satiety or feeling of fullness, altered glycemic index, insulin response, reduced energy density of food, slows gastric emptying, decreased intestinal passage rate, 2.5% of MER, bahut zyada energy nahi isme. So ye comparison hai alag alag brand products ke, or this is how we use acute GI upsets, preventive long term. Is chronic upsets. Pro fiber is for colitis, constipation, anal glands, impaction. The only products now available in India for acute GI upset and colitis, constipation, anal glands, and impaction. So I finish my presentation. So I think it was a splendid presentation. And I don't know. I mean, it was like there is so much to Hindi mein thoda problem ho jata hai sir. No, I think there are a lot of technicalities. I think when I'm done with hosting this session, I think I'll again
go back to this session and take a notepad and write down all the technical details that you have given. And so are our cat owners. I think there are a lot of questions that has come on. So, while discussing and when we were doing this, when the posters were out, there were a lot of questions that was piling up. So we had some questions before the session started. So one of the most important question was, you know, during pregnancy, like, you know, if the cat is pregnant and then there is an issue with the motion, okay, like you, the tagline came from you that every motion has emotion. So if there is some motion for a pregnant cat, so in that particular instance, if we are cat owners and you being an expert on this, so what would you suggest that, you know, what steps that, you know, pregnancy ke andar agar cat ko digestive issue hai ya loose motion hai, so a cat owner ne kya uske liye steps lene chahiye? पहले तो ऐसा है कि यू शुड बी फीडिंग देम अ प्रॉपर डाइट विच रिस्पेक्ट्स इट्स नॉट ओनली फीड्स द डाइजेस्टिव ऑर्गन्स इट आल्सो फीड्स द गट सी प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट इज फूड फॉर योर बॉडी द फूड फॉर द बैक्टीरिया इज द फाइबर सो सी वी ऑलवेज थिंक अबाउट यू नो हाउ मच इज द प्रोटीन हाउ मच इज द फैट How much is the carbohydrate? Nobody talks about what is the fiber, how much is the fiber, and what type of is the fiber. So if that is taken care of, I don't think there will be a problem. But you can always supplement. You can always supplement. If you think ki aisa ho raha hai, to aap supplement kar sakte ho. Aur aap dekho digestive system, microorganisms jo hai, wahan pe organisms hai. Agar wo sahi rahenge, maine aapko bataya ki iska effect sab jo hai. Okay. 100% on reproduction भी है. Okay. तो अगर कर सको तो ये जो period है इसमें उसको ऐसा खाना खिलाओ जो ये सारी चीजों को respect करे. Okay. So basically what and how आप उसको supplement कर सकते. Okay. So supplements are necessary only when it is not available from the food. Okay. So fiber का पहले source होना prebiotic to be included into a product included in which there is that kind of trials done where you know you have that kind of prebiotic fiber and which is affecting the microbiota. Okay. Prebiotic fiber को अगर वो food जो वो खिला रहे पहले तो basically cat owners को knowledge होना चाहिए कि what is the source of fiber and do the food contents. You can always ask. See, always ask. मैं आपको एक बात बताता हूँ जब 1999 में when I started you know work in this industry industry recent यहाँ पे तो protein fat ये hair यानी keratin यानी protein है ये keratin कहाँ से आएगा प्रोटीन अच्छा होगा तो दूध आएगा प्रोटीन अच्छा होगा तो इम्यूनिटी होगी प्रोटीन अच्छा होगा तो रिप्रोडक्टिव हार्मोन्स बनेंगे ये सारी चीजें बतानी पड़ती थी लोगों को मालूम नहीं था ये लोगों को मालूम होना चालू हो गया तो जब आपने ये माइक्रो मैंने आपको बोला गट और आपने बोला कि हाँ तो हम लोगों ने ये एक नया दौर चालू किया है जहां पे लोग आज पूछेंगे कि ये किसी प्रोटीन कितना है फैट कितना है कार्बोहाइड्रेट कितना है कि ये भी पूछेंगे फाइबर क्या है अभी ये प्रोटीन फैट कार्बोहाइड्रेट क्या डाइजेस्टिविटी क्या है कि डाइजेस्टिविटी इतना होना यानी लार्ज इंटेस्टाइन में इतना जाना अभी इतना जाने के बाद लार्ज इंटेस्टाइन में क्या होगा क्योंकि यहाँ पे जो होने वाला है उसका इफेक्ट कहाँ कहाँ होने वाला तो ये पूछना जब चालू करेंगे तो जिनको पूछेंगे वो जवाब भी देना चालू करेंगे सो इट मेक्स अ एजुकेशन सो बेसिकली आवर पर्पस इज टू एजुकेट पीपल एग्जैक्टली सर और हम लोग कोई भी परिपूर्ण नहीं है हमको माइक्रोबायोटा और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और इसके बारे में 1% मालूम है इसका रिसर्च बहुत चालू है बहुत बहुत नए नए पहलू निर्माण हो रहे हैं हम लोगों ने 2019 में एक सिंपोजिया लिया जिसमें दो दिन कंटिन्यूस 24 आवर्स और 30 अखे पूरे पूरे दुनिया के 30 पीपल आर स्पोकन ओनली अबाउट माइक्रोबायोटा तो ये एजुकेशन होना जरूरी है ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है और ये लोगों ने पूछना जरूरी है लोगों को कि भाई हमारा क्या है इसमें डाइजेस्टिबल कितना है इसमें इनडाइजेस्टिबल कितना है अगर इनडाइजेस्टिबल बढ़ गया और डाइजेस्टिबल कम हो गया तो क्या होता है मैंने आपको बताया right. रोल है फर्मेंटेशन रोल है तो फर्मेंटेशन नहीं होगा
तो सिर्फ इनडाइजेस्टेबल रहेगा तो उसको बैक्टीरिया को एनर्जी कौन देगा? नहीं मिलेगी तो वो तो हमेशा यूज टूल वगैरह होने वाले. तो व्हेनेवर देयर इज अ लूप होल स्टार्ट आस्किंग क्वेश्चंस. रीजंस कैन बी अनलिमिटेड. रीजंस कैन नॉट बी ओनली न्यूट्रिशनल. रीजंस कैन बी अनलिमिटेड. वन हैज टू व्हाट इज द रीजन. सो फॉर दैट एजुकेटेड एक्सपर्ट इज नेसेसरी. वी कैन नॉट से दैट दिस इज बिकॉज ऑफ दिस. स्मॉल इंटेस्टाइन डाइजेस्टिव अपसेट, लार्ज इंटेस्टाइन डाइजेस्टिव अपसेट आर डिफरेंट. मैंने आज ये चीज की और मेरा रिजॉल्व हो गया, इसका मतलब दूसरे का रिजॉल्व होगा ऐसा नहीं है. एक एक लिटर के किटन्स भी अलग अलग होते हैं. Exactly. उनकी पर्सनालिटी अलग होती है. Sir, and one more question in continuation to this, that you know, if being a cat owner, अगर हम cat owner है, for example, जैसे आपने बताया कि हमें question पूछना चाहिए कि fiber के बारे में, how, what is the source, और कितना fiber है उसके अंदर. And once we come to the conclusion that you know we are feeding prebiotics, okay, हमारे diet में हमने उसे add करना चालू कर दिया है कि we are giving them prebiotics, कब तक, you know, till what situation we can experiment with this procedure, and one should start or stop experimenting and go see a vet. So you know, what threshold aap kya suggest karenge that you know maybe main ye advice karunga ki you should be using prebiotics on advice from a veterinarian. Okay. Prebiotics are supplements. They may not be controlled, they may not be a schedule H, but kaisa hai ki prebiotic प्रोबायोटिक और प्रीबायोटिक जब एक ही सप्लीमेंट में होता है तो उसको बोलते हैं सिम्बायोटिक. Exactly. Yeah. तो अगर जरूरत है तो ही यूज करो, जरूरत नहीं है तो यूज करने की कोई जरूरत नहीं है. But you don't come from the recommendation of a vet. I am handling a case wherein there is always a soft stool. What I am saying is there is जब requirement एक सैशे की है तो उसको दो सैशे दिए जाए, क्योंकि मुझे लग रहा है कि नहीं उसको दो सैशे जाने चाहिए, मुझे लग रहा है. अगर मैंने वो दो सैशे का एक सैशे कर दिया, मैंने उसका खाना जो है, देखो खाना हम लोग खिलाते हैं जब, अब एक बात सुनो कि जब डाइजेस्टिव अपसेट है तो डाइजेस्टिव अपसेट क्यों है? नंबर वन इज आर यू गिविंग द राइट क्वांटिटी. राइट क्वांटिटी इज नॉट रिस्पेक्टेड एट ऑल. इन माय 20 इयर्स आई हैव सीन राइट क्वांटिटी इज नॉट रिस्पेक्टेड. इफ आई से वन कप, तो साकिब भाई का कप, साकिब भाई बड़ा बादशाह आदमी है, साकिब भाई का कप तो बड़ा पटियाला कप होता है, वो भर के होता है. किसी का कप एकदम कट टू कट होता है, किसी का कप थोड़ा सा कट. तो ये कप क्या होता है? तो यू हैव टू, इफ यू आस्क मी यू हैव टू मेजर. यस, यू हैव टू मेजर. तो ये ज्यादा जब होता है, जब ज्यादा होता है तो ये ज्यादा जो है वो खलबली करता है. सो फर्स्ट ऑफ you have to look at what you are doing, and if it is necessary and your veterinarian says yes it is necessary, use it. Okay. I will not use probiotic without my veterinarian telling me. I am a veterinarian, but if I have a problem with my cat, I would, because cat ek to ek achuva hai, wo kuch batata nahi aapko. I tell you stress. Yes. सब कुछ छुपा के रखता है ना, सिर्फ डायरिया होता है आपको, इसके लिए डायरिया दिख रहा है. अभी वो डायरिया कैसा है, वो भी छोटे छोटे कर रहा है, वो बहुत जोर से बड़ा निकाल रहा है, उसमें खून है, उसमें म्यूकस है, ये सारी चीजें जो है ना वो वेटनरी को बता दिए कि ये कहाँ से आ रहा है, उगम स्थान क्या है, इसको क्या देने की जरूरत है. तो अगर आप है तो यू कैन यूज इट फॉर 14 डेज सेफली, नो प्रॉब्लम. बट आई वुड that you give only when it's necessary. Unnecessarily kharcha karne mein matlab nahi hai. Main dekhta hu bahut sare supplement use kiye jaate hain, jab zarurat nahi hoti hai to kahe ke liye. Anything in excess, anything is less is problem. Okay. And sir, what would you comment on the effect of hair balls on gut? Why is there a hair ball? देखो मुझे ये सिखाया गया है कि अगर कोई स्टोन है तो मैं देखता हूँ ये स्टोन क्यों है. अगर वहां पे हेयर बॉल, मैं सोचता हूँ ये हेयर बॉल नॉर्मल बराबर है. जब वो गैस्ट्रिक, जब वो स्टमक में होता है, देखो आप अगर डाइजेशन को देखो तो
अंडरस्टैंड में जाने वाला स्टफ, जो भी स्टफ है, जो भी उसको बोलो या जो भी बोलो, जो है वो लिक्विड होता है, उसके माइन्यूट माइन्यूट पीसेस होते हैं। उसमें अगर एक हेयर बॉल गया तो इरिटेंट है, अगर कोई भी चाहता है तो इरिटेंट है। तो स्मॉल इंटेस्टाइन थिंग्स, दिस इज समथिंग व्हिच हैज कम, व्हिच इज नॉट, व्हिच शुड नॉट बी हियर, इट्स अ फॉरेन ऑब्जेक्ट, सो इट वांट्स टू थ्रो इट ऑफ। ओके, बट दिस विल आल्सो अफेक्ट द म्यूकोसा, इट विल आल्सो अफेक्ट लेटर ऑन। सी I think there is some technical issue with on Dr. Pandit's side. Let us try and fix it. Give us a second. I think we have had a series of questions, and most of the questions had been answered during the session by Dr. Pandit, and I would again like to congratulate him that, you know, it was a fantastic session. Unfortunately, we lost him, and I think this was one of the two major points that I wanted to ask. Ek to tha gut ke bare mein issue, and how digestive issues or loose motions can be treated during the pregnancy period of a cat. So thank you, viewers, for joining. I think it was a fantastic session, and we'll be again back next week with some exciting session to improve our knowledge, and hope you guys are fine. And please share this video with all the cat lovers that you know, and all the cats and cat owners you care for. Thank you from Feline Club of India, and till then, stay home, stay safe.